ये नदी जमी हुई है यहाँ पे। पैंगोंग लेक कितना कलर देख रहा है देखो ऊपर गांव की तरफ। ये पानी में ना कितना किस्म का कलर देख रहा है। हाँ येलो ग्रीन ग्रीन कैसे बड़ी। हाँ बढ़िया। बढ़िया। पैंगोंग लेक ब्लू ब्लू ग्रीन कई तरह के कलर दिख रहे हैं।